हाय एवरीवन, आज मैं आपको बेबी का सिपर दिखा रही हूँ। ये हमने अपने बेबी के लिए मंगवाया है। इसका निप्पल इतना सॉफ्ट है, बेबी आराम से पानी पी लेता है। और सबसे अच्छी बात ये लीक प्रूफ है। बेबी चाहे कैसे भी हिलाए उल्टा करे, पानी बाहर नहीं निकलेगा। इसके हैंडल छोटे और बेबी फ्रेंडली है, जिससे बच्चा खुद से बोतल पकड़ना सीख जाता है। और हाँ, ये BPA फ्री यानी बच्चे की हेल्थ 100% सेफ है। अगर आपको भी इसका लिंक चाहिए तो कमेंट चेक करो, और अगर इंस्टा से देख रहे हो तो कमेंट लिंक करो। ओके बाय।